नमस्कार सर, आपके शॉप का नाम बताइए, एड्रेस बताइए, कॉन्टैक्ट नंबर बताइए। अपने शॉप का नाम है डांगे पेट शॉप और अपने पास अभी बर्ड्स अवेलेबल है। शॉप का एड्रेस है प्लॉट नंबर 1 लता देवी नगर, स्वागत नगर रोड, कुमटानाका, सोलापुर। और कॉन्टैक्ट नंबर मेरा है 9765591498। ओके, आज हमारे पास कौन से बर्ड्स हैं शॉप बर्ड्स में मेरे पास कनकनूर का ब्रीडिंग पेयर एक है और 2 मेल है अडल्ट। दोनों की एज अप्रॉक्स 4 साल के आसपास है। डीएनए के साथ है। डीएनए पे पुरानी वाली डेट जो है वो रजिस्टर्ड है। और कॉकटेल्स है, अफ्रीकन लोबर्ट्स है, रेनबो बजीज है, फिर अल्बिनो कॉकटेल्स है, जावा है, अल्बिनो बटरफ्लाई कॉकटेल का एक पेयर है। पाइट में अल्बिनो वाइट फेस का है, पाइट में है, पर्ल में है कॉकटेल वाइट फेस में। अभी फिलहाल तो इतना स्टॉक है अवेलेबल। ओके सर, आपके शॉप का टाइमिंग क्या है सर जी? शॉप का टाइमिंग सुबह 9 से लेकर रात 10 बजे तक है। पहले जो पुराना टाइमिंग है वो बंद कर दिया है। बाहर जो बोर्ड पर टाइमिंग लिखा है वो बंद कर दिया है। अभी जो नया टाइमिंग है सुबह 9 से रात 10 बजे तक है। ओके।
मैं फ़ोटोग्राफ़र हूँ, फ़ोटोग्राफ़ी वीडियोग्राफ़ी दोनों करता हूँ। तो फ़ोटोग्राफ़ी रिलेटेड आपको कुछ भी सुविधाएं चाहिए तो मेरे पास उपलब्ध है। मैं सर्विस ऑल ओवर इंडिया देता हूँ। तो अगर आपको कोई भी चीज़ चाहिए हो फ़ोटोग्राफ़ी वीडियोग्राफ़ी रिलेटेड तो आप मुझे ज़रूर संपर्क कीजिए।